हेलो दोस्तों आपको बता दें कि आज तक की सबसे ज़्यादा हवाई जहाज़ की दुर्घटनाएं उड़ने के 3 मिनट के अंदर और लैंडिंग के 8 मिनट के अंदर होती हैं। दोस्तों, सबसे बड़ा हवाई जहाज़ दुर्घटना 1977 में टेक ऑफ करने से हुआ था। इस दुर्घटना में 500 लोगों की जान गई थी। दोस्तों, जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे फिर मिलते हैं स्क्रॉल करते हुए नई जानकारी के साथ।